नगरी सिहावा क्षेत्र के जंगलों में बहुतायत में वन्य प्राणी हैं। यहाँ चीतल, हिरण, तेंदुआ सहित कई प्रकार के जानवर निवास रखते हैं। आए दिन जंगलों से वन्य प्राणी निकलकर बाहर गांव की बस्ती तक पहुंच रहे हैं। कुछ वन्य प्राणी लोगों के पालतू पशुओं को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो कुछ वन्य प्राणी दुर्घटना या शिकारियों के चंगुल में फंस रहे हैं। डीएफओ ने कहा कि वन्य जीवों के जंगल से बाहर निकलने की मुख्य वजह ग्रामीणों के कुत्ते हैं। अक्सर ग्रामीण जब वनोपज तोड़ने के लिए जंगल जाते हैं तब वे अपने साथ पालतू कुत्ता ले जाते हैं। इनके कुत्ते के डर से चीतल, हिरण व अन्य वन्य प्राणी जंगल से बाहर निकल जाते हैं। इसके लिए अब वन विभाग जागरूकता अभियान चलाएगा ताकि कुत्ते जंगल तक ना पहुँचे। नहीं, देखिए लगातार तो आ रहे हैं, हम ये नहीं बोलेंगे क्योंकि खबर बहुत ज़्यादा ऐसे करके, क्योंकि मेरे पास हमेशा आ जाता है, वैसे करके बहुत ज़्यादा जैसे जैसे बरसात होगा और तालाब भर जाएगा और कम आने लगेंगे। एक जो बहुत बड़ा परेशानी हम लोग फेस कर रहे हैं, जिसके लिए सारे जंगली जानवर बाहर आ रहे हैं। देखिए, तेंदुआ बाहर आता है, कभी कभी चीतल बाहर आता है। इसके लिए ग्रामीणों को लगातार समझाने के बाद भी वो जंगल के अंदर जब लघु वनोपज लेने जाते हैं तो कुत्ता लेके घुसते हैं, और कभी कभी वो कुत्ता वो जंगल में छोड़ के भी आते हैं, कभी वापस लेके आते हैं। तो वो जो कुत्ता है उसके डर से हिरण और चीतल जो होता है वो जंगल के बाहर के तरफ आ जाता है। अब खाना अगर बाहर आ जाएगा तो फिर उसको खाने वाला भी बाहर आ जाएगा। एक हमको योजनाबद्ध तरीके से लोगों को समझाना पड़ेगा कि जंगल के अंदर किसी भी स्थिति में वो अपना ये कुत्ता बिल्कुल लेके ना जाए, इससे उनको ही परेशानी होने वाली है। इधर चीतल की दहशत नगरी ब्लॉक में बनी हुई है। ये चीतल कई जाने भी ले चुके हैं। वन्य जीवों द्वारा किसी को जनहानि होने पर मुआवजा का प्रावधान है। पीड़ितों को मुआवजा दिलाने को लेकर वन विभाग तत्पर रहा है। यही कारण है कि यहाँ एक भी मुआवजा प्रकरण लंबे समय से लंबित नहीं है। हमारे यहाँ पे मुआवजा जो गारंटी पीरियड है उसके हिसाब से हमेशा टाइम में मिला है। हमारे मुआवजा अप टू डेट रहता है। एक जो बालक का मौत हुआ था, दुखद घटना, उसका भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमारे पास पिछले शुक्रवार आने के बाद, आपको जैसे पता है सैटरडे संडे वर्किंग डे नहीं था, उसके बावजूद भी ऑफिस के लोग काम करके उसका वाउचर बना के मंडे हमारे यहाँ से प्रकरण बन के चल गया है। ट्रेजरी से भी उसको जल्द से जल्द क्लियर करवा के, जबकि ट्रेजरी में रूल होता है, आप जानते हैं 24, 25, 26 को ट्रेजरी चलता नहीं है। फिर भी हम एक अलग से निवेदन करेंगे क्योंकि ये जनहानि का केस है, उसका पैसा थोड़ा सा प्रोसेस कर दिया जाए ताकि जल्दी से मिल जाए उनको।